अस्सलाम वालेकुम। देखें जी, मेरे हाथ में माशाल्लाह कबूतर है और ये मेरी गलवी पट्टी है, घर की, किसी को दी थी तो भाई के दोस्त को। तो भाई उसके बाद बीमार हुई, उसने कहा जी अहमद भाई से ठीक करवा दो। तो मैं नुस्खा बताने जा रहा हूँ। आप मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लें, इंशाल्लाह आप लोगों को बड़ा फ़ायदा होने वाला है। और मैंने नीचे 50-100 वीडियो के नीचे जाके देखे मैंने कितने नुस्खे बताए हुए हैं कबूतरों के। पर माशाल्लाह भाई के दोस्त इस तरह के हैं, खुद मेहनत नहीं करना चाहते। वो कहते हैं यार मेहनत करूँ तो सिर्फ मैं ही करूँ, ठीक है, ऐसे ही है। तो अब मैं एक नुस्खा और बता रहा हूँ, ये आप लोगों के लिए फ़ायदा है। ये देखें, ये मैंने लिया हुआ ऑक्सीडिल इंजेक्शन, ऑक्सीडिल, ठीक है। इस इंजेक्शन के अंदर से एक ये निकलेगी पानी वाली, इसके अंदर पानी होता है, ये पानी इसमें खोल के डाल देना, अभी डालूंगा आपके सामने। उसके बाद है डेकाड्रॉन, डेकाड्रॉन है ये, डेकाड्रॉन ये इंजेक्शन है, ये भी मैंने इसी के अंदर डाल देना है, मिक्स कर देना है इसके अंदर। और फिर उसके बाद आपको लगाने का तरीका बताऊंगा, बड़े कबूतरों को कितना लगाना है, छोटे को कितना लगाना है। इंशाल्लाह आप लोगों का बड़ा फ़ायदा होगा। और इसको मैं, ये खुल गया है, ठीक है। और इसको ना कांच का ख़ास ख्याल करना, किसी बच्चे बुच्चे के पाँव में लग गया ना तो, और ये अपने पाँव में लग गया तो इस बड़ा मसला बन जाता है। इसलिए मैं कांच को देख रहा हूँ। और इसे भी आपने खोल लेना है, ये खोल लिया है, ठीक है। अब ये सुरंज लेके आया, लिए छोटी, क्योंकि ना कबूतरों में ये इस्तेमाल होनी है। अगर बड़ी होती तो वो जल्दी ही ना पानी इधर से इधर आ जाता, जल्द से जल्द। ये आपने लेनी है इंसुलिन वाली सुरंज, ठीक है। इसको भरना है इसमें, मैं आपको जो भी तरीक़ेकार बताऊंगा ना वो मैं अपना यूज़ किया वो बताऊंगा। क्योंकि ना पता क्या है, बाद लोग ऐसे ही डॉक्टर बन जाते हैं, उन्हें पता होता नहीं है करना क्या है क्या नहीं करना, ठीक है। अब आपने ये इसके अंदर डाल देना है, ये डाल दिया है, ठीक है। ये सारा जितना भी इसमें है ना पानी, बड़ी मेहनतें होती हैं कबूतरों के ऊपर, ऐसे नहीं कबूतर बन जाते, ऐसे नहीं शौक़ रखा जाता। मैं बार बार कहता हूँ कि नस्लें बनाने में उम्र गुजर जाती है। वो मैं ऐसे नहीं कहता अपनी तरफ से कि नस्लें बनाने में उम्र गुजर जाती हैं। बाद लोग मजाक समझ रहे होते हैं मेरी बात को कि अहमद भाई कह रहे होते हैं टिकटॉक में नस्लें बनाने में उम्र गुजर जाती है। तो भाई जब मेहनतें करते हैं ना इंसान, जब समझ आती है क्या हो रहा है, ठीक है। अब बातें करना तो भाई आसान काम है, मेहनतें करना मुश्किल है। ये देखें, मैंने उसे कहा था, मैंने कहा बड़ी सूरज ले आई, नहीं जी अहमद भाई इससे काम हो जाएगा। चलो 3 दफ़ा भर के डालना पड़ गया। वैसे भी आपको बताइए दफ़ा टीका लगाने में कितना, ये आप लोगों के साथ शुगर मेला लगाता हूँ, कभी आप मेरी बातों को ऐसे मजाक को वो समझें। तो इसमें डाल दिया, इसको हिला लें, ठीक है। ये हिला लिया, सही है। उसके बाद आपने ये इंजेक्शन भी खोल लेना है, ये खोल लिया है, ठीक है। इस सारे कचरे को इधर इकट्ठे कर देना है। ये देखें जी, ये है जी डेकाड्रॉन। ये डेकाड्रॉन है ना, ये इंजेक्शन, इसको भी पूरे को आपने निकालना है, ठीक है। ये भी आपने इसके अंदर डाल देना है। ये डलता हुआ नज़र भी आ रहा है बकायदा। अभी भी इसके अंदर कुछ पड़ा हुआ है। सूरज माशाल्लाह इतनी मजबूत है सुई कि वो कहती है मुझे अंदर ही न डालो।
ये लें जी, ये भी मुकम्मल खाली हो गया। ठीक है, अब आपने इसको डाल के ना इसको अच्छे तरीके से मिक्स कर देना है। और इसे ना आपने गर्मी में नहीं रखना, अब आपने फ्रिज में रखना है इसको। जब ये बना लिया ना तो फ्रिज में रखना है, क्योंकि ये 2 दफ़ा इस्तेमाल कराना है आपने। इंशाल्लाह 2 दफ़ा में आपका कबूतर ना फिट हो जाएगा। ये लें जी, ये इंजेक्शन ना खुद ब खुद भरा जाएगा अगर आप ऐसे करेंगे तो। ये 2 पॉइंट मैंने भर लिया है। ठीक है, 2 पॉइंट भर के इसके अंदर से आपने एयर जो है वो खारिज कर देनी है। ठीक है, अब ये 2 पॉइंट आपने जो है ना कबूतर के, ये 2 पॉइंट कबूतर की आपने ना, ये देखें, ये पता है किस लिए है? कबूतर सुकड़ के बैठ गया है, कबूतर को खुड़खुड़ हो रही है, उसके बाद कबूतर को आंखें ख़राब है, कबूतर को जैसे नमूनिया नहीं होता, नमूनिया कैफियत हो जाए, या सांस खींच खींच के कबूतर ले रहा हो, ये उसमें आपने इस्तेमाल कराना। इंशाल्लाह कबूतर बिल्कुल फिट हो जाएगा, बिल्कुल फिट। और अभी आपको बताता हूँ इसे लगाना किस जगह है। पकड़ो ज़रा इसे, ये देखें, ये सीना है ना, सीना, ये सीना है, ये सीने का ना गोश्त है। ठीक है, बाज़ कबूतरों का तो गोश्त ही ख़त्म हो जाता है, तो ये पर हटा के ऐसे, ठीक है, इसको बिल्कुल एहतियात से, ठीक है, ये ले, ये ले, ये आपने 2 पॉइंट कबूतर को लगा देना है और उसके बाद थोड़ा सा इसको हिला देना है। सही है, ऐसे इंशाल्लाह ये कबूतर को 2 डोज़ों में ये कबूतर ठीक हो जाएगा। जैसे आँख ख़राब है कबूतर की, आपने ऐसे करना है। ये इंजेक्शन लगाने के बाद मेथाक्लोर और बेटनीसोल ड्राप मिक्स करके, अब ये मेरे मेथाक्लोर है और बेटनीसोल ड्राप मिक्स करके एक ही उसमें डाल के 1 कतरा इस आँख में, ठीक है, ऐसे आँख को थोड़ा थोड़ा सा हिला देना ताकि ना आँख जो है ना साफ़ हो जाएगी। और उसके बाद दूसरी आँख में 1 कतरा ऐसे ऐसे ना, ये देखें, इसको हिला देना। जो आँख में गिल्टियाँ हैं या कुछ भी है, आँख ना साफ़ हो जाएगी इंशाल्लाह। तो आप लोगों को इंशाल्लाह बड़ा फ़ायदा होगा। खुद मेहनत किया करें, मेरी वीडियो को लाइक शेयर कमेंट्स किया करें, और मेरा टिकटॉक चैनल देखा करें, डेली वीडियो देखा करें। टिकटॉक राना अहमद दस्तगीर, इंस्टाग्राम पे आ जाया करें। और जिसको मेरा नंबर चाहिए हुआ करें, नंबर मेरा है 0304 63 764 राना अहमद दस्तगीर 63। हाँ, व्हाट्सअप पे आगे अपना नाम मुझे लाजिम तय करें और अपने शहर का नाम, राणा जी मुल्तान।